अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स आज हम बना रहे हैं चुकंदर की चटनी आज मैं आपके साथ चुकंदर की चटनी बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये बहुत ही ईजी है और चंद मिनटों में बनकर तैयार हो जाएगी इसका ज़ायक़ा बहुत ही यूनिक होगा और बहुत ही मज़ेदार होगा चलें हम चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं चटनी बनाने के लिए मैंने लिए हैं चुकंदर दो अदर मीडियम साइज़ की प्याज़ ली है मैंने आधी जिसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है जैसे अंडे के लिए करते हैं ये देखें तीन अदद मैंने लहसुन के जवे लिए हैं जिन्हें छील लिया है नमक लिया है मैंने वन फोर टी स्पून गोल लाल मिर्च मैंने ली हैं पाँच से छः एक लीम का रस ले लिया है मैंने लीमू ज़रा बड़े साइज़ का था और ऑयल लिया है मैंने दो चम्मच चुकंदरों को मैंने छील कर काट लिया है ये देखें इसके स्लाइस कर लिए हैं छोटे छोटे और बारीक बारिक कर लिए हैं इस तरीके से आप भी कर लिएगा ये देखें ज़्यादा मोटे भी नहीं हैं मैंने एक पैन ले लिया है हम इसके नीचे फ़्लेम ऑन कर लेंगे फ्लेम आपने इसके नीचे लो ही रखनी है ज़्यादा तेज़ नहीं रखनी है सबसे पहले मैं इसके अंदर तेल डाल दूँगी ये दो चम्मच तेल मैंने इसके अंदर डाल दिया है तेल को हल्का सा गर्म कर लेंगे हम तेल हल्का सा गर्म हो गया है अब मैंने इसके अंदर प्याज डाल दी है बारीक चॉप की हुई एक बार मैं इसके अंदर चम्मच चला दूंगी कि सारी प्याज खुल जाए ये देखिए मैंने चम्मच चला दिया है इसमें सारी प्याज को खोल लिया है अब मैं इसके अंदर लहसन के जवे डाल दूंगी ये तीनों जवे डाल दिए हैं मैंने इसमें जो छील के रखे हुए थे गोल लाल मिर्च डाल दूंगी इसके अंदर गोल लाल मिर्च आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक अगर आपको मिर्चें ज़्यादा पसंद है तो इसमें मिर्चें और बढ़ा दिएगा कटे हुए जुकंदर भी मैंने इसमें डाल दिए हैं इन सारी चीज़ों को हम पका लेंगे एक साथ हम इसे आठ से दस मिनट तक पका लेंगे लो फ्लेम पर और इतना पकाएंगे कि ये नरम हो जाए थोड़ी थोड़ी देर के बाद आप इसमें चम्मच चलाते रहिएगा ताकि ये इक्वली पकते रहें ऐसा ना हो कि नीचे से ज़्यादा नरम हो और ऊपर से सख्त रह जाए ये देखें इस तरीके से चम्मच चलाते रहिएगा ये देखें जी दस मिनट के बाद चुकंदर कितने नरम हो गए हैं और प्याज का कलर भी चेंज हो गया है अब हम फ्लेम बंद कर देंगे ये मैंने उतार लिया है पैन चूल्हे के ऊपर से हल्का सा मैं इसे ठंडा कर लूँगी इस तरह से इसमें चम्मच चला दिएगा कि ये थोड़े ठंडे हो जाए ये मैंने सारे चुकंदर डाल लिए हैं ब्लेंडर के जग में अब मैं इसके अंदर लेमन जूस डाल दूँगी ये मैंने सारा जूस डाल दिया है नमक भी हम इसी स्टेज पर इसमें ऐड कर देंगे नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं इसमें मैं डाल दूँगी पानी आधा कप या इतना पानी डाल दीजिएगा कि चुकंदर आराम से ब्लेंड हो जाए उसके अंदर मज़ेदार सी चुकंदर की चटनी ब्लेंड हो रही है आप इसको इतनी देर ब्लेंड करिएगा कि चटनी बिल्कुल स्मूथ हो जाए तीन से चार मिनट में ये बिल्कुल स्मूथ हो जाएगी ये देखें जी चुकंदर की चटनी पिसके बिल्कुल रेडी है अब हम इसे निकाल लेते हैं एक बाउल के अंदर ये सारी मैंने चटनी निकाल ली है बाउल में ये देखें कितनी थिक चटनी बनकर तैयार हुई है आपने भी इसे इतना ही थिक रखना है बहुत ज्यादा पतला नहीं करना है इसे चावलों की रोटी और सब्जी के साथ खाइएगा और चावलों के साथ खाइएगा ये चटनी बहुत ही मजेदार लगेगी इस रेसिपी को घर पर ट्राई करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा